Today we shall discuss the quadratic equation chapter and we shall specially focus on the word problems. Now for this also you need to have the notes of Educare Plus because I will take questions from the exercises that are there in the notes. So let me start with exercise number 4.3c. I will take specifically a few important sections. I'll first talk about age problems, the problems related to age. Now let me take one sum. Say I take question number 3 of this exercise. Now what does this sum say? I am reading out. It says the sum of ages of father and his son is 45 years, and then 5 years ago the product of their ages was 124 years. Find their present ages. Now students, if you refer to the last exercise that I discussed in lesson number 3, you must have seen in case of age problem, I actually suggested you to go for tabular method. Same we will do over here also. Here we can see that there are two persons whose ages have been compared, father and son. So in one column I write father, in the other column I write son. Now here we will take the age in years. Now the question says the sum of ages of a father and his son is 45 years. Sum of ages, because nothing specific is mentioned, you have to take the ages in this case as the present ages. So what I will do, I will take the present age. If I take the present age, we have to take the age of father and son. Now this is not linear equation in two variables, rather it is not about two variables, it is quadratic equation. So one must be very very careful that you need to have only one variable, you cannot take two variables. Well, in some cases you come across situations where you are required to take two variables, you can take them, but ultimately you have to convert them into one variable. We will talk about those kind of sums also in the later stages. Coming to the point, here it says sum of ages of father and son is 45 years. Now father or son ka age mila karke 45 hai. Agar hum kisi ek ka x le lete hain to dusre ka 45 minus x ho jayega. It is as simple as that. Say humne father ka age x le liya to son ka age ho jayega 45 minus x. In case of quadratic equation, always keep in mind, equation banane ke liye aapko do major steps karne padte hain. Pehla relation banao, uske baad equation banao. अभी मैंने क्या किया है, रिलेशन बनाया है. फादर का एज मैंने ले लिया x और सन का एज हो गया 45 माइनस x. नाउ इक्वेशन बनाने के लिए सेकंड कंडीशन यूज करेंगे. इट सेज 5 इयर्स अगो द प्रोडक्ट ऑफ देयर एजेस वाज 124 इयर्स. तो सिंपल है, 5 इयर्स अगो प्रोडक्ट वाज 124, तो अपने को पहले 5 इयर्स अगो वाला एज निकाल लेना पड़ेगा इक्वेशन बनाने के लिए. अब आज फादर का एज x है तो 5 साल पहले कितना होगा, x माइनस 5. सन का आज का 45 माइनस x है तो 5 साल पहले का एज निकालने के लिए माइनस 5 करना पड़ेगा. 45 माइनस 5 इज 40 और ये माइनस x. तो ये हो गया एज ऑफ द सन. अब इक्वेशन में जो एज अपने को लेना है वो ये है, इट्स क्लियरली मेंशन 5 इयर्स अगो प्रोडक्ट ऑफ देयर एजेस. प्रोडक्ट माने मल्टीप्लाई करना, तो आई विल से एज पर क्वेश्चन इन दोनों एजेस का प्रोडक्ट, यानी कि x माइनस 5 मल्टीप्लाइड बाय 40 माइनस x इज इक्वल टू हाउ मच, 124. सो आई टेक 124. नाउ इफ आई ओपन द ब्रैकेट आई गेट अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो अपने को x की वैल्यू मिलेगी. लेट्स सी, पहले x से मल्टीप्लाई करते हैं इन दोनों को बाय डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी. x को 40 से करेंगे तो 40x माइनस x स्क्वायर, फिर उसके बाद माइनस 5 इंटू 40 इज माइनस 200, माइनस 5 इंटू माइनस एक्स इज प्लस 5x इज इक्वल टू 124. नाउ जब आप ट्रांसपोज वगैरह करो तो आपको इक्वेशन मिलेगा, इसको मैं वहां ले जाऊं, अगर x स्क्वायर और ये 45x माइनस 45x ओके एंड प्लस 324 इक्वल टू 0, आई विल गेट एन इक्वेशन ऑफ दिस काइंड. आप उसको ट्रांसपोज करके देख सकते हैं. अब अपने को सॉल्व करना है. नाउ अक्सर ऐसा देखा गया है कि स्टूडेंट्स को ये मिडिल टर्म निकालने में थोड़ी तकलीफ होती है. आई टीच यू अ वेरी सिंपल मेथड बाय विच यू कैन इजीली फाइंड आउट द मिडिल टर्म इन अ वेरी इजी मैनर.
Now you know the standard method, ये constant है और यहाँ पे coefficient 1 है, तो इसको और इसको multiply करेंगे, तो मैं अगर rough work करूँ, तो मुझे मिलता है 324. Now I need 45 minus 45. So what I do? I just split this. सबसे छोटा number इसमें से एक factor के रूप में निकाल लेंगे. जैसे आपको दिख रहा है 2 से divide हो रहा है, तो 2 से divide कर दिया. 2 से divide किया तो क्या बचेगा? 2 1s are 2, 2 6s are 12 and 2 2s are 4. तो 324 के ये दो factors हो गए, 2 और 162. लेकिन 2 और 162 लेकर के हमें 45 नहीं मिलता, हमें आगे बढ़ना पड़ेगा. तो दोनों में जो बड़ा नंबर है उसे हम फिर से factorize करेंगे. अब यहाँ से फिर से हम 2 निकाल सकते हैं. अब जो 2 आप यहाँ निकालोगे उसे यहाँ ना लिखते हुए उसको इससे multiply कर दीजिए. तो ये 2 2s are क्या हो जाएगा? 4. अभी 2 निकाल लीजिए, कितना बचा? 2 8s are 16, 2 1s are 2. अब हमको 324 के फैक्टर्स मिल गए 4 और 81. लेकिन 4 और 81 से भी 45 नहीं आता. तो अब हम क्या करेंगे, यहां से फिर से सबसे छोटा नंबर निकालेंगे. अब यहां से 2 नहीं निकल सकता, यहां से 3 निकल सकता है. तो आई एम टेकिंग आउट 3. 3 निकालेंगे. अब ये जो 3 निकाला फिर से आपको इससे मल्टीप्लाई कर लेना पड़ेगा. 3 4s are 12. अब 3 से डिवाइड करेंगे तो यहां आएगा 27. अब 27 और 12 से 45 मिलता है क्या? फिर से नहीं मिल रहा है. अगेन आई विल डू द सेम थिंग. ये बड़ा नंबर है, इस बड़े नंबर से फिर से मैं 3 निकाल लेता हूं और 3 इससे मल्टीप्लाई कर देंगे. 12 3s are 36 और 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना आया? 9. अब 36 और 9 को ऐड किया जाए तो यू गेट 45. और सिंस आई वांट माइनस 45, व्हाट आई मस्ट डू, मैथमेटिकल ऑप्शन कहता है कि दोनों को सेम साइन रखना पड़ेगा, तब जाकर के माइनस 45 आएगा. तो अब मुझे माइनस 45 का स्प्लिट जो है वो मिल गया 36 और 9. अब यहाँ पे x है तो इसमें x लगा दीजिए, तो ये हो गया आपका स्प्लिट ऑफ द मिडिल टर्म. सो नाउ व्हाट आई विल डू, आई विल राइट दिस x स्क्वायर माइनस 36x माइनस 9x प्लस 324 इज इक्वल टू 0. नाउ इफ आई टेक x कॉमन आई गेट x माइनस 36 माइनस 9 कॉमन है कि x माइनस प्लस माइनस ब्लाइंडली लिख दीजिए 36, आपका आंसर बिल्कुल सही है. अब फैक्टर्स इसके हो गए एक x माइनस 36 और एक x माइनस 9. तो देयरफॉर आई विल से x माइनस 36 इनटू x माइनस 9 इज इक्वल टू 0. नाउ आफ्टर रीचिंग टू दिस पर्टिकुलर पार्ट वी कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ x. अब x की वैल्यू निकालने के लिए एक बार हम इसको इक्वल टू 0 करेंगे, इसको इक्वल टू 0 करेंगे. So I get x minus 36 equal to 0 or x minus 9 equal to 0. Therefore, x comes as 36 or x is equal to 9. Now, quadratic equation में सिर्फ equation को solve करने से आपको answer मिल जाएगा, ऐसा नहीं है. आपको solve करने के बाद final answer को properly लिखना पड़ता है, वो भी words में. क्योंकि क्या होता है, कभी कभी जैसे मान के चलिए इसी केस में हमने x की वैल्यू निकाली, एक पॉजिटिव आया एक नेगेटिव आया. अब जो नेगेटिव आया यदि आप उसे अपने एजम्पशन में लेते हैं, सपोज x माइनस 9 आया, तो प्रेजेंट एज x माइनस 9, अब किसी का एज माइनस में तो हो ही नहीं सकता. इसका मतलब है कि कुछ ऐसा आता है तो उसको हमको करना पड़ेगा रिजेक्ट. लेकिन यहाँ सिचुएशन वो नहीं है. इस केस में आप देख रहे हैं दोनों ही पॉजिटिव. अब कभी कभी क्या होता है कि दोनों आंसर ही करेक्ट होते हैं, कभी कभी या मैक्सिमम केस में क्या होता है दोनों में से एक आंसर करेक्ट होता है दूसरा करेक्ट नहीं होता है. तो हमको वो एसेस करना पड़ेगा और एसेस करने के बाद प्रॉपर जस्टिफिकेशन से जब हम आंसर लिखेंगे तब हमें पूरे मार्क्स मिलते हैं. तब हम लोग चेक करते हैं हमारे दोनों वैल्यूज को यहाँ पर अपने एजम्पशन में पुट करेंगे. एक्स अगर हमें 36 लिया तो फादर का एज 36 हो गया, सन का एज 45 माइनस 36 कितना हो गया? 9. तो 36 बराबर लग रहा है, ये 36 हो जाएगा और ये 9 हो जाएगा. लेकिन हमने अगर x 9 ले लिया तो फादर का एज 9 हो जाएगा, सन का एज 36 हो जाएगा, which is impractical, which is not possible. तो हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ पर, x equal to 9 is rejected. Therefore, x is equal to 36 is the answer and that implies that the father's जो निकालने बोला है present age is x, that is 36 years, present age x है 36 years and son's present age is 45 minus x, यानी कि 45 minus 36 that comes as 9 years.
So this is the final answer, students. Until and unless you mention all these steps, you don't deserve the full marks. If you want full marks, then properly statement and then you have to go ahead. This is how we conclude to question number 3. Now I'll take one more question. Let us take one more question of this exercise, which is quite important and a little different also. You can see I have written this question on the board. It is question number 6 of 4.3c. You can check in the notes. It says, 7 years ago, Varun's age was 5 times the square of Swati's age. And 3 years hence, Swati's age will be 2/5 of Varun's age. And find their present ages. This is our question. Now students, here you can see, unlike the other sum, which we have explained now, उसमें प्रेजेंट एज को लेकर के एक कंपैरिजन था, लेकिन यहां ऐसा नहीं है। यहां शुरुआत ही की गई है 7 इयर्स अगो से, माने 7 साल पहले वाले एज को कंपेयर किया गया है, और फिर बाद में 3 इयर्स हेंस, 3 साल बाद वाले एज को कंपेयर किया गया। तो यहां अगर हम इसको प्रेजेंट एज से शुरू करते हैं तो हम थोड़ी तकलीफ में आ जाएंगे। तो इस तरह के सम्स को कैसे करते हैं वो जरा ध्यान से आप सुनिए। हियर आल्सो आई मेक टेबल्स, यहां पर भी मैं वो दो नाम लिख लेता हूं जिनके बारे में यहां बात की गई है, वरुण एंड स्वाति। नाउ आई विल नॉट स्टार्ट विद प्रेजेंट एज, आई विल स्टार्ट विद द थिंग दैट इज गिवन ओवर हियर। मैं 7 इयर्स अगो वाला एज कंपेयर करूंगा 7 साल पहले, तो शुरुआत हमारी होगी इससे 7 इयर्स अगो। अब इन दोनों में किसका एक्स लेना चाहिए जरा पढ़ के समझते हैं। यहां बोला है 7 years ago, Varun's age was 5 times the square of Swati's age. आप थोड़ा दिमाग लगाइए, वरुण के एज को स्वाति के एज के फॉर्म में कंपेयर किया गया है, तो यदि मैं स्वाति का एज x लेता हूं तो वरुण का एज कितना हो जाएगा, 5 times the square of Swati's age. Square of Swati's age हो जाएगा x square, और 5 times यानी कि 5x square. तो ये हमारे ज्यादा इजी हो जाएगा अगर हम ऐसा करते हैं। तो स्वाति का एज अपन ले लेते हैं x years, और वरुण का एज लेते हैं 5x स्क्वायर। अब हम लोग यहां से इधर डायरेक्टली नहीं आ सकते क्योंकि 3 इयर्स हेंस मतलब आज से 3 साल बाद, तो पहले आज में आना पड़ेगा, मतलब पहले प्रेजेंट एज निकालना पड़ेगा। तो अपन प्रेजेंट एज निकालेंगे। अब अगर मैं प्रेजेंट एज की बात करूं, थोड़ा सा आप अपने आप को लेकर के सोचिए कि आपकी 7 साल पहले की उम्र क्या थी और आज की उम्र क्या है। अगर 7 साल पहले की एज से आपको आज की एज में आना है तो आप थोड़ा प्रैक्टिकली सोचेंगे तो आपको मिल जाएगा कि पहले वाली एज में 7 ऐड करना पड़ेगा। इसी तरह से अगर वरुण की एज 7 साल पहले ये थी तो आज उसकी एज हो जाएगी 5x स्क्वायर प्लस 7, और ये भी हो जाएगा x प्लस 7। तो हम लोग आज में आ गए, आज में आ गए तो अपने को 3 साल हेंस, 3 इयर्स हेंस, मतलब 3 साल बाद, तो 3 साल बाद माने आज से 3 साल बाद कितना होगा वो निकाल लेते हैं। तो 3 इयर्स हेंस की बात करें, आज यदि इनका एज ये है तो 3 इयर्स हेंस हो जाएगा, यू नो इसमें 3 ऐड करना पड़ेगा, तो ये बन जाता है 5x स्क्वायर प्लस 10, और ये हो जाता है x प्लस 7 प्लस 3, यानी ये हो जाएगा x प्लस 10। जब तक आप इस चीज को कैपिटलाइज नहीं करोगे या इसके बारे में बराबर तरीके से नहीं समझोगे तब तक इक्वेशन बनाने में तकलीफ हो जाएगी। नाउ अगेन आपने देखा हमने इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को यूज किया रिलेशन बनाने के लिए। पहले रिलेशन बनाया, स्वाति का x है तो इसका 5x स्क्वायर है, और अब बनाएंगे इक्वेशन। अब ये स्टेटमेंट क्या कर रहा है, 3 इयर्स हेंस 3 साल के बाद स्वाति's एज विल बी 2/5 ऑफ वरुण's एज। बस इसको फॉलो करो और जो डिटेल्स है वहां से लेकर के लिखो। स्वाति's एज, अगर मैं स्वाति's एज की बात करूं, स्वाति's एज तो स्वाति का एज कितना है x plus 10, तो आई से as per question स्वाति's एज मैंने x plus 10, फिर बोला है will be का algebraic sense होता है equal to 2/5 यानी कि 2/5 of यानी कि multiply क्या वरुण's एज। वरुण का एज अपने को क्या दिख रहा है यहाँ पर 5x square plus 10, तो I can say 5x square plus 10 इसको bracket में ले लेते हैं। तो इस तरह से हमें equation बनाने का material मिल गया। अब यदि मैं इसमें एक चीज देखूं तो मुझे यहाँ पर 5 common दिख रहा है,
यदि मैंने 5 कॉमन निकाल लिया तो 5 और 5 इससे कैंसिल हो जाएगा, तो हमको सॉल्व करने में थोड़ी आसानी हो जाएगी। तो वी विल डू दैट, x plus 10 is equal to 2 by 5 into 5 common, तो x square plus 2, ये 5 cancel, यदि आप bracket open करें, तो आपको equation मिल जाएगा, equation को फिर से solve करना है, और solve करके जो values आएंगी, you know what to do, जैसा हमने पहले बताया था, आपको इसको solve करके, फिर final answer को इसके हिसाब से set करना पड़ता है, जैसे अगर इसको आगे हम solve करें, तो हमें मिलता है x plus 10, is equal to 2x square plus 4, अगर हम transpose कर लें, तो हमें मिलेगा 2x square minus x, then minus 6 equal to 0, okay, अब अगर हम इनको solve कर लें, तो we have 2 into 6, 12, 12 का factor 4 और 3 होता है, और 4 और 3 से अपने को minus 1 मिल जाएगा, तो factors हो जाएंगे, 2x square minus 4x, plus 3x minus 6 equal to 0. If you take common, यहाँ 2x common है, तो x minus 2 आएगा, plus 3 common है, तो x minus 2 equal to 0. Now if I further go on to solve them students, I get factors as x minus 2 and 2x plus 3. Therefore I can say x minus 2 into 2x plus 3 equal to 0. Therefore again x minus 2 equal to 0 or 2x plus 3 equal to 0, यहां से x equal to 2 मिलता है, और यहां से x equal to minus 3 by 2 मिलता है, अब x negative आया, अब आपको पता है, स्वाति का एज x है, x negative नहीं हो सकता, तो आप यहां पर लिख दीजिए, rejected, as the age can't be negative, तो हमारे लिए x की value क्या हो गई, 2, अब अपने को बोला है, find present ages, अब अगर हम प्रेजेंट एज देखें इस टेबल में तो प्रेजेंट एज ये नहीं है, प्रेजेंट एज ये है, तो यहां आपको x की जो वैल्यू आई है वो आपको पुट करनी पड़ेगी, तब प्रेजेंट एज आपको मिल जाएगा। तो अगर मैं प्रेजेंट एज ऑफ वरुण की बात करूं, प्रेजेंट एज ऑफ वरुण वो कितना दिया है, 5x स्क्वायर प्लस 7, x की वैल्यू अपन अगर 2 पुट कर दें तो 2 स्क्वायर इज 4, 4 into 5, 20, 20 plus 7 is 27 years. और वैसे ही present age of Swati की बात करें, so that is x plus 7, x की value 2 put करेंगे, 2 plus 7, that is 9 years. This is how we come to the conclusion of this very very important sum. I'll take a sum from speed, distance and time problem. This is again a very very important type, students. The exercise number is 4.3D. And here I am taking to start with sum number 4. Now what does it say? Let us first read the question. A train travels 360 km at a uniform speed. If the speed had been 5 km per hour more, it would have taken 1 hour less for the same journey. Find the speed of the train. Now here in this question you see distance, speed and time are compared. Okay, now the last part of the problem says it would have taken 1 hour less for the same journey. ऐसे sums में थोड़ा एक practical understanding रखो, यार अपने आप को situation में लेकर के जाओ और situation में रखते हुए सोचो। जैसे एक बहुत simple सा situation यहाँ दिया है, 360 किलोमीटर का distance travel किया गया with uniform speed, चलो speed कुछ ले लेते हैं, तो टाइम मिल जाएगा, बिकॉज़ टाइम का फॉर्मूला आपको मालूम है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। ओके, फिर बोला है कि स्पीड 5 किलोमीटर पर आवर मोर हो जाता, जितना था उससे 5 ज्यादा हो गया, फिर से आप टाइम निकाल सकते हैं। तो अगर आप दो टाइम निकाल लें तो उन दो टाइम को कंपेयर करके हमारा इक्वेशन तैयार हो सकता है। इसमें भी आप टेबुलर मेथड यूज कर सकते हैं, जिसमें लिखना कम पड़ता है और एप्रोप्रिएटली सारी चीजें हमें मिल जाती हैं। तो हम लोग यहां पर स्पीड और टाइम इन दो चीजों के बारे में बात करेंगे, क्योंकि बदल यही दो रहा है, डिस्टेंस का ज्यादा सवाल है, डिस्टेंस सेम है। तो डिस्टेंस अपने को दिया हुआ है, डिस्टेंस इज इक्वल टू, इन दिस पर्टिकुलर सम इट इज गिवन एज 360 किलोमीटर। अब स्टूडेंट्स इसमें हम करेंगे क्या, हमने एक तरफ स्पीड एक तरफ टाइम ले लिया, आप सेकेंड पार्ट ऑफ सम फिर से याद दिला दूं, सेकेंड पार्ट ऑफ सम आप देखें,
उसमें टाइम का कंपैरिजन दिया, लिखा इट वुड हैव टेकन वन आवर लेस फॉर द सेम जर्नी, उतनी ही डिस्टेंस को कवर करने के लिए ट्रेन को वन आवर लेस लगेगा। तो कब लगेगा ये अपने को अब एसेस करना है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, उस यूनिफॉर्म स्पीड को एक्स मान लेते हैं। ओके, इसको हम ले लेते हैं फर्स्ट केस या फर्स्ट कंडीशन। पहले कंडीशन में, पहले स्टेटमेंट में ये दिया है, अगर स्पीड एक्स है, डिस्टेंस 360 है, टाइम का फॉर्मूला है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, टाइम का फॉर्मूला है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस 360 है, स्पीड एक्स है, इसकी यूनिट आपको याद रखनी पड़ेगी, जिस तरह का यूनिट वहां दिया है वैसे लेना पड़ेगा। जैसे डिस्टेंस में दिया है किलोमीटर, तो इसको आप किलोमीटर पर आर रख सकते हो। इसको यदि आप किलोमीटर पर आर रखा तो ये वाला जो यूनिट आएगा वो आर्स में आएगा। तो टाइम मिल गया आपने को पहले केस का। अब सेकेंड केस में क्या बोला है, इफ द स्पीड हैड बीन 5 किलोमीटर पर आर मोर, 5 ज्यादा, तो पहले एक्स था, तो सेकेंड केस में या सेकेंड कंडीशन में स्पीड क्या हो जाएगी, 5 ज्यादा, यानी कि x प्लस 5 हो गया किलोमीटर पर आवर मोर। अब अगर ये हो गया तो भाई अभी डिस्टेंस तो वही है, स्पीड ये हो गया, तो टाइम का फॉर्मूला फिर से डिस्टेंस बाय स्पीड लगा देंगे। डिस्टेंस 360 है और स्पीड अभी कितना, स्पीड कितना हो गया x प्लस 5, तो मुझे टाइम मिला 360 बाय x पहले, अभी 360 बाय x प्लस 5। अब आप सेकेंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन दोबारा पढ़ो, क्लियरली लिखा हुआ है इट वुड हैव टेकन वन आवर लेस फॉर द सेम जर्नी, मतलब ये बोल रहा है कि अब ट्रेन को एक घंटा कम लगेगा, मतलब है इन दोनों टाइम के बीच में डिफरेंस वन आवर का है। तो जब ऐसा है तो आपको पता लगाना पड़ेगा भाई कौन सा ज्यादा है इन दोनों टाइम में, क्योंकि अपने को जो डिफरेंस निकालना है उसके लिए अपने को माइनस करना पड़ेगा, और माइनस जब भी करते हैं तो बिग माइनस स्मॉल करते हैं, तो इन दोनों में बिग कौन सा है स्मॉल कौन सा है बड़े आराम से आप पता लगा सकते हो। इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है जो मैथमेटिकल है, जब कोई दो फ्रैक्शन को आप देखते हो, जब न्यूमरेटर सेम होता है तो डिनोमिनेटर देख करके हम पता लगा सकते हैं कौन ज्यादा होगा, और वो बड़ा आसान सा तरीका है, जिसका डिनोमिनेटर ज्यादा होगा वो फ्रैक्शन कम हो जाएगा। तो ये डिनोमिनेटर x प्लस 5 है और ये x है, तो ज्यादा x प्लस 5 हुआ यानी कि ये वाला वैल्यू इससे कम होगा, इस तरह से। या फिर एक तरीका और है जो कि ज्यादा आसान है, यहां देख रहे हो स्पीड ज्यादा है ये स्पीड से, जहां स्पीड ज्यादा होगा वहां टाइम कम लगेगा, इट्स बट ऑब्वियस, तो ये टाइम इससे कम है, तो जो डिफरेंस वन आर का आ रहा है उसको अपने को एक्सप्रेस करना है, तो ये ज्यादा है और ये कम है, तो अपन इक्वेशन बनाने के लिए लिखेंगे दिस माइनस दिस इज इक्वल टू 1। तो एज पर क्वेश्चन की बात हम करें तो आई विल राइट 360 अपॉन x माइनस 360 अपॉन x प्लस 5 इज इक्वल टू 1। अब इस तरह के इक्वेशंस को सॉल्व करने का तरीका भाई आपको तो पता है एलसीएम लेना पड़ेगा, लेकिन उसके पहले आप एक छोटी चीज कर ले जिससे इक्वेशन सॉल्व करना थोड़ा इजी हो जाता है। मुझे दिख रहा है दोनों में न्यूमरेटर सेम है, तो 360 हम कॉमन निकाल लेते हैं, तो यहां बचेगा 1 अपॉन x माइनस 1 अपॉन x प्लस 5। अब इस 360 को हम यहां रख सकते हैं या फिर यहां पर ट्रांसपोज करेंगे तो 1 के नीचे चला जाएगा, वो 1 अपॉन 360 हो जाएगा। तो अपन पहले इसका एलसीएम निकाल लेते हैं, x और x प्लस 5 इसका एलसीएम है, जैसे आप लोग क्रॉस करते हो वैसा करेंगे, तो x प्लस 5 माइनस x इक्वल टू 360 को मैं मान ले जाता हूं 1 अपॉन 360 हो जाता है। अब ये x और ये माइनस x कट गया, अब अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो हमें इक्वेशन मिल जाएगा, इसे ओपन करेंगे तो ये x स्क्वायर प्लस 5x हो जाएगा इनटू 1, यानी x स्क्वायर प्लस 5x इक्वल टू 360 इनटू 5। अब 360 इनटू 5 आप मल्टीप्लाई करो ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज अल्टीमेटली आपको अभी उसे फैक्टोराइज करके सॉल्व करना है, तो इक्वेशन बन जाता है x स्क्वायर प्लस 5x, ये पूरा मैं यहां ला लूं तो माइनस 360 इनटू 5 इक्वल टू 0। आप इन्हें मल्टीप्लाई भी कर सकते हो बट इट इज नॉट यूजफुल, आपके किसी भी काम का नहीं है। अब हमें फैक्टोराइज करके बीच का 5 लाना है, तो 360 और 5 और यहां पर 1 मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा, और ये साइन साथ में है, तो अभी 360 इनटू 5 को यूज करके अपने को ये 5 लाना है। तो फिर से वही तरीका जो पहले सिखाया गया था, यहां पे 5 अलग दिख रहा तो 5 को अलग कर लो,
और ये 360। फिर से आपको यहां पर से छोटा नंबर निकालना है, 2 निकाला, 2 निकाला, 2 इसको दे दिया, 5 2 जा 10, 2 निकालेंगे तो यहां 180 बचेगा, 180 और 10 से 5 नहीं आता, आगे बढ़ते हैं, फिर से 2 निकालते हैं, 2 इसको दे दिया, 10 2 जा 20, यहां बचा 90, नहीं आ रहा है, फिर से 2 निकाला, इसको दे दिया, 20 2 जा 40, और ये बचा 45, अब देखिए 45 और 40 से 5 आता है, लेकिन कैसे, अपने को प्लस 5 चाहिए, तो ये प्लस बड़ा होगा, और ये माइनस होगा, अभी plus 45 into minus 40 gives you plus 5, sorry, plus 45 minus 40 gives you plus 5, हमारा काम हो गया। अब अपने को देखना है कि जो चीज sine के साथ चाहिए थे, जैसे यहाँ पर ये minus है, तो यहाँ minus होना चाहिए था, multiply के देखें, minus into plus minus आता है, और 40 into 45 करेंगे तो वो product और ये product same आएगा, मतलब we are on the right track। अब अपने को x लगाना है, तो यहाँ पर x लगा दीजिए, ये हो गया आपका split of the middle term, now you can put it, so we get x square plus 45x minus 40x minus 360 into 5 is equal to 0, take x common, so you get x plus 45, x plus 45 minus 40 common, यहां blank लिख दीजिए, minus minus plus blank लिख दीजिए, आपको bracket में same मिलेगा ही मिलेगा, तो आपके पास factors आ गए x plus 45 और x minus 40 equal to 0, जब आप compare करेंगे तो आपको x equal to मिलेगा minus 45 और x equal to मिलेगा 40, अब आप x देखें क्या है, what is x, x is speed, क्या speed negative हो सकता है, नहीं हो सकता, इसका मतलब this is rejected, x equal to 45 is rejected, हमारा answer हो गया x equal to 40, अपने को बोला है find the speed of the train, तो speed कितनी हो गई x, और x कितना आया 40, therefore speed of the train is equal to 40, इसका unit क्या लिया था अपने, kilometer per hour, so you write over here kilometer per hour, this is how we deal the sums on speed, distance and time. 4.3e, it is based on area, Pythagoras theorem and all, I am taking sum number 6, I have written the sum on the board to give you a clear identification or clear way of understanding. See, the sum says twice the area of a smaller square is subtracted from the area of larger square. दो square की बात की गई है, एक smaller है और एक larger है, और दोनों के area का कुछ relation दिया हुआ है. Twice the area of smaller square subtracted from the area of larger square, the result is 14. अब यहाँ इस sum को लेने के पीछे main intention हमारा ये है कि यहाँ आपको two variables use करना पड़े. यहां यदि आप वन वेरिएबल से करने की कोशिश करते हैं तो आप बहुत दिक्कत में रहेंगे, तो कभी कभी अपने आप को सिचुएशन के हिसाब से चेंज करना होता है, और यहां पर आपके सामने सिचुएशन है, वहां आपको टू वेरिएबल्स लेना पड़ेगा, और देखो कैसे आप टू वेरिएबल से फिर वन वेरिएबल में शिफ्ट होते हैं. तो खैर यहां पर स्मॉलर स्क्वायर है और लार्जर स्क्वायर, तो अगर हम स्मॉलर स्क्वायर की साइड को एक्स मान ले या एरिया को एक्स मान ले, जैसा भी चलता, कोई ऐसा इश्यू नहीं है, तो यहां पर एरिया की बात की गई है, तो आप स्मॉलर स्क्वायर का एरिया x ले लीजिए और लार्जर स्क्वायर का एरिया y ले लीजिए. ओके, तो वहां से आप वन वेरिएबल से टू वेरिएबल से वन वेरिएबल में आ सकते हो, और चाहो तो वन वेरिएबल में भी कर सकते हो. देखिए सम अपन करते हैं, यहां दो स्क्वायर है, एक लार्जर है और एक स्मॉलर है, एक लार्जर है और एक स्मॉलर है, तो यहां पर लार्जर और स्मॉलर. अब यहां पर क्योंकि एरिया को डिस्कस किया गया है, तो स्मॉलर का एरिया x ले लेते हैं और लार्जर का एरिया y ले लेते हैं, तो एरिया लार्जर का y और स्मॉलर का x, या लार्जर का x स्मॉलर का y, आप कैसे भी ले सकते हो, और एरिया का यूनिट यहां देखो दिया है सेंटीमीटर स्क्वायर, तो यहां पर भी एरिया का यूनिट आपको सेंटीमीटर स्क्वायर ही रखना है. तो ये हमारा टेबल हो गया, इस टेबल में हमने क्या किया, दोनों के एरिया को x और y मान लिया. अब इस स्टेटमेंट में क्या कहता है, ट्वाइस द एरिया ऑफ स्मॉलर स्क्वायर, तो स्मॉलर स्क्वायर का एरिया x है, तो twice the area of smaller square मतलब 2x,
is subtracted from the area of larger square. Larger square की area से subtract किया गया और जो result आया वो है 14. अब larger square का area मतलब y और twice the area of smaller square मतलब 2x. तो 2x को y से subtract किया गया, यानी पहला equation बनेगा y minus 2x. The result is 14 is equal to 14. So by first condition, I come to this conclusion. Y minus 2x equal to 14. अब यहाँ क्योंकि दो variables आ गए, हम चाहें तो उसे दो variables में रख करके भी calculate कर सकते हैं. But we'll go into quadratic. तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर y को eliminate करके इसको वहाँ ले जाता हूँ. तो ये हो जाएगा y equal to ये वहाँ गया तो 2x plus 14. यानी कि हमने क्या किया? y को in terms of x express कर लिया. तो जहां y है वहां 2x plus 14 लिख सकते हैं. अभी हम पहले second condition में जाएंगे. अब second condition को follow करते हैं. तो by second condition what do we get? By the second condition आप यदि सम को देखें तो यहां क्या लिखा है? If twice the area of larger square y है, तो twice the area of larger square मतलब हो गया 2y is added to, add करना है किसमें? 3 times the area of smaller square का area x है तो 3x. तो twice the area of larger square यानी कि 2y added to 3 times the area of smaller square मतलब 3x. The result is 203 मतलब equal to 203. अब students हमारे पास जो situation है वह ऐसा है कि y हमें in terms of x यहां मिल गया. ओके, अब इसको अगर हम यहां पुट कर दें तो अपने को x की वैल्यू मिल जाएगी. तो यहां लिख देते हैं सब्स्टिट्यूटिंग, इसको हमने 2 लिख दिया, 1 इन 2. तो जहां y है हम उसमें यहां लिख देते हैं 2x plus 4. तो ये हो जाएगा 2 इन 2 2x plus 14 plus 3x is equal to 203. तो आप देखेंगे बिना quadratic equation के आपको answer मिल जाता है, मतलब x की value तो at least मिल जाती है. Let's open the bracket. ये हो जाएगा 4x plus 28 plus 3x equal to 203. 4x plus 3x होता है 7x और 28 वहाँ minus होगा तो ये आएगा 175. अब इससे को आप काटें तो ये 25 टाइम्स कट जाता है, यानी x आ गया 25. अब आप x की वैल्यू को यहां पुट कर दें तो आपको y की वैल्यू मिल जाती है. तो यहां लिखते हैं सब्स्टिट्यूटिंग x equal to 25 in equation number 1. तो यहां पुट करेंगे तो y मिल जाएगा y equal to 2 into 25 यानी कि 50 plus 14 तो y मिलता है 64. बट क्या हमें आंसर मिल गया? आप क्वेश्चन को पढ़िए, लास्ट पार्ट को पढ़िए. यानी कि फाइंड द साइड्स ऑफ द स्क्वायर, साइड निकालना है. आपको क्या मिला? आपको x मिला और y मिला. और x और y क्या है? x स्मॉलर स्क्वायर का एरिया है, y लार्जर स्क्वायर का एरिया है. यानी अभी हमको फाइनल आंसर नहीं मिला. अब आप स्क्वायर के एरिया का फार्मूला रिकॉल कीजिए. स्क्वायर के एरिया का फार्मूला है साइड का स्क्वायर. तो आपको यदि एरिया मिल गया तो साइड निकालने के लिए एरिया का स्क्वायर रूट करना पड़ेगा. तो आई विल से देयरफॉर साइड ऑफ, पहले x को यूज करते हैं, x से स्मॉलर के लिए साइड ऑफ स्मॉलर स्क्वायर विल बी इसका स्क्वायर रूट. अब स्क्वायर रूट पे नेगेटिव पॉजिटिव दोनों आता है. आपको पता है नेगेटिव नहीं हो सकता क्योंकि साइड है. अपन सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू लिखते हैं, दैट इज 5 सेंटीमीटर. और वैसे ही साइड ऑफ लार्जर स्क्वायर की बात करें तो एरिया 64 है तो रूट 64 ये आएगा 8 सेंटीमीटर. सो दिस इज द वे यू कैन फाइंड आउट द आंसर. यानी बिना क्वाड्रेटिक इक्वेशन में गए आपने इसको फाइंड कर लिया. आप चाहें तो इसमें जैसे अपने को इक्वेशन नंबर 1 ये था, इक्वेशन नंबर 2 ये था, जैसे लीनियर इक्वेशन में टू वेरिएबल सॉल्व करते हैं वैसा भी करके हम लोग कर सकते हैं. हमने मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन यूज किया, आप मेथड ऑफ एलिमिनेशन भी यूज कर सकते हैं. दिस इज हाउ वी कम टू द कंक्लूजन ऑफ दिस सम. नाउ आई एम टेकिंग वन सम बेस्ड ऑन टाइम एंड वर्क.
जैसा कि आपको पता है इसकी थ्योरी मैंने लेसन नंबर 3 में डिस्कस की थी, तो वही थ्योरी पर बेस्ड इस समय, बट लेसन नंबर 3 लीनियर इक्वेशन इन 2 वेरिएबल्स की जगह भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आते हैं। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में अगर आता है तो कैसे करना, वेल बेसिक रूल्स वही है जो पहले बताए गए थे, टोटल वर्क हमेशा 1 लेने का और 1 आवर वर्क या 1 डे वर्क जो भी यूनिट ऑफ टाइम दिया जाएगा अकॉर्डिंगली निकालना है। तो देखते हैं कि क्या है। टू वाटर टैप्स टुगेदर कैन फिल अ टैंक इन 93/8 आवर्स। तो क्वेश्चन बहुत सिंपल सा दिया है, पहला स्टेटमेंट कि दो वाटर टैप मिलकर के एक साथ इतने घंटे में 93/8 आवर्स में टैंक को फुल कर देते हैं। फिर बोला टैप ऑफ लार्जर डायमीटर, एक पाइप थोड़ा मोटा है और टैप ऑफ स्मॉलर डायमीटर नैरो पाइप है, तो ये दो अलग अलग पाइप वाले टैप्स हैं और उनको टाइम का कंपैरिजन दिया है। लार्जर डायमीटर वाला टेक्स 10 आवर्स लेस देन द टैप ऑफ स्मॉलर डायमीटर। तो ये सिंपल सा रिलेशन दिया है टू फिल द टैंक सेपरेटली। अपने को निकालने बोला है फाइंड द टाइम टेकन बाय ईच टैप अलोन। अब टाइम दोनों को कितना लग रहा है ये निकालना है। तो देखो सेकंड स्टेटमेंट में एक रिलेशन दिया है, लार्जर वाला जो टैप है वो 10 आवर्स लेस ले रहा है एज कंपेयर टू स्मॉलर टैप। तो अगर हम स्मॉलर टैप का टाइम x ले लें तो लार्जर को x माइनस 10 लगेगा, और लार्जर का x ले लें तो स्मॉलर को x प्लस 10 लगेगा, 10 घंटे ज्यादा। तो हम दोनों में से कुछ भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम ऐसा लेते हैं, लेट लार्जर टैप टेक, मान लो हम ले रहे हैं x आवर्स, देयरफॉर आई कैन से द स्मॉलर टैप विल टेक 10 घंटे ज्यादा एंड x प्लस 10 आवर्स। यहां पर फिर से आपकी एक प्रैक्टिकल अप्रोच होनी चाहिए, प्रैक्टिकल थिंकिंग होनी चाहिए, तब इस तरह के सम्स को आप आसान बना सकते हो। ओके, तो देखो ये स्टेटमेंट आप दोबारा पढ़ो, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। Larger takes 10 hours less than the smaller. तो देखो smaller को 10 घंटे ज्यादा x plus 10 लग रहे, larger को x लग रहा, माने इसे 10 घंटे कम लग रहे। इस तरह से आप चाहें तो इसे x ले लें, इसे x लोगे तो ये x minus 10 हो जाएगा। दोनों ही केसेस में आंसर सेम आता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। Now let's go into the forming of equation. ये तो हो गया हमारा relation। अब equation के लिए हमको ये पहला statement दिख रहा है कि दो वाटर टैप एक साथ एक टैंक को इतने आवर्स में फुल कर रहा है। तो यहां इसको टैकल करने के लिए आपको मेथड में जाना पड़ेगा, और मेथड कहता है ऐसे केस में 1 आवर वर्क निकालना पड़ेगा आपको, प्रोसीड करना पड़ेगा, और टोटल वर्क हमेशा 1 होना चाहिए। तो वो कैसे करेंगे, अब आप इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, लार्जर टैप टेक्स एक्स आवर्स टू फिल द टैंक अलोन। इसका मतलब है हम ये बोल सकते हैं कि x आवर्स में ये वाला टैप पूरा काम कर रहा है, पूरा टैंक फिल कर रहा है, यानी कि 1 वर्क कर रहा है, जो कि रूल है। तो आई एम राइटिंग द स्टेटमेंट इन दिस मैनर, इन x आवर्स लार्जर टैप फिल्स 1 टैंक, फुल टैंक 1 वर्क, ऐसा 1 लिख दिया। तो अपना रूल कहता है कि 1 आवर वर्क निकालिए, तो देयरफॉर In 1 hour, larger tap will fill. Unit के मतलब लगाइए, x hours में 1 work, तो 1 hour में हो जाएगा 1 upon x work, या 1 upon x tank, x part of the, 1 upon x part of the tank. तो ये हो गया। अब बिल्कुल ऐसे ही smaller का भी ले लीजिए, हम ये कह सकते हैं x plus 10 hours में smaller tap 1 tank fill कर रहा है, तो 1 hour में smaller tap will fill बिल्कुल ऐसे ही 1 upon x plus 10 part of the tank। अब क्योंकि दोनों साथ में काम कर रहे हैं, यहां लिखा है two water taps together, तो इसलिए अपने को दोनों का साथ में वर्क निकालना पड़ेगा, एक घंटे में इतना, एक घंटे में इतना, तो एक घंटे में दोनों का कितना, दोनों को add करना पड़ेगा। therefore I can say in 1 hour both taps can fill how much, 1 by x plus 1 by x plus 10 part of the tank। अब ये स्टेटमेंट दोबारा देखिए, ये क्या कह रहा है कि दो टैप टुगेदर फिल कर रहे हैं टैंक को इतने आवर्स में।
अब इसलिए मिक्स्ड फ्रैक्शन से हम इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर ले तो 9 8 72 + 3 75/8 आवर्स। तो अगर एक घंटे में इतना वर्क हो रहा है तो 75/8 आवर्स में कितना वर्क होगा? सीधी सी बात है, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वन के लिए डिवाइड करना पड़ता है, मेनी के लिए मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो आई विल से देयरफॉर इन 75/8 आवर्स both tabs can fill, multiply this by 75/8. 75/8 × 1/x + 1/x + 10 part of the time. अब ये statement कह रहा है, two water taps together can fill a tank. मतलब पूरा work हो रहा है इतने hours में. तो simple सा meaning निकल गया, इतने hours का work मतलब one work. और इतने hours का work अपन ने निकाला ये. तो हम ये कह सकते हैं कि this is equal to 1. तो now my statement will be this as per question. I can say this one, that is 75/8 × 1/x + 1/x + 10 is equal to 1. अब इसे solve कैसे करेंगे? पहले हम इन numbers को वहां transpose कर लेते हैं. आपको पता है ये 8 ऊपर जाएगा और 75 ऐसे नीचे आ जाएगा और यहाँ पर जो है ये एलसीएम रहेगा x × x + 10. इसको हम वहां ले जाते हैं 8/75. अब अगर ऐड करेंगे तो ऊपर आएगा x + 10 + x. अब अगर सॉल्व करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आप कितना सिंपलीफाई कर सकते हैं. यहाँ हमें 2x + 10 दिख रहा है तो हम 2 कॉमन ले सकते हैं. वो 2 जो है इस 8 को काट के थोड़ा छोटा कर देगा. तो 2 कॉमन लेंगे तो यहाँ पर x + 5 आएगा. इसे ओपन कर देते हैं, x² + 10x = 8/75. यदि इसे काटा जाए तो ये कट जाएगा. क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्वेशन मिलेगा 4x² + 40x = मल्टीप्लाई कीजिए 75x + 75 × 5 कर दे तो 375 होता है. अब आप ट्रांसपोज कर दीजिए, इसे यहाँ ले आइए तो ये हो जाएगा 4x² + 40x, ये इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, यानी बचेगा -35x. ये यहाँ आएगा तो बचेगा -375 = 0. अब यहाँ हम इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकालेंगे और जब x की वैल्यू निकालेंगे तो हमको दो वैल्यू मिलेंगे और दोनों में से एक वैल्यू रिजेक्ट होगा. ये वाले पार्ट को भी थोड़ा देख लेते हैं. तो अभी हमारे पास 375 और 4 है और अपने को चाहिए 35. तो ये -375 को अगर 4 से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो ये 1500 आता है. एक रफ फॉर्म कर लेते हैं यहाँ पर, 4 × -375 यदि आप करें मल्टीप्लाई अगर करते हो तो ये हो जाएगा -1500. अब हमको चाहिए -35, तो हम इसमें एक छोटा सा ट्रिक लगाते हैं. इसको 15 और 100 ऐसे कर लिया. यहां से अगर हमने सपोज 2 निकाल दिया, 2 इसको दे दिया तो 15 × 2 = 30 हो गया और ये हो गया 50. अभी अपने को चाहिए 35, तो चलो यहां से 2 और निकालते हैं. 2 दे दिया इसको, ये 60 हो गया और ये कितना हो गया 25. अब 60 और 25 का जो डिफरेंस है आप देखेंगे तो 35 आता है. अपने को -35 चाहिए तो माइनस बड़ा होना चाहिए और 25 माने ये प्लस होना चाहिए. तो अब इसका डिफरेंस देखेंगे तो ये -35 आएगा और इसको मल्टीप्लाई करते तो -×+- और 60 करेंगे तो 1500 आता है. यानी यू कैन टेक दिस. तो हमारे जो फैक्टर्स हो गए वो हो गए 4x² - 60x + 25x - 375 = 0. अब इसको अगर सिंपलीफाई करें अब कॉमन ले तो यहाँ पर 4x कॉमन आएगा तो यहाँ आता है x - 15 + यहाँ पर 25 कॉमन ले तो आएगा x - 15. तो आपको आपके आंसर्स में क्या मिल गए? एक हो गया x - 15 और एक हो गया 4x + 25 = 0. आप वैल्यू निकालोगे तो x = मिलेगा 15 और यहाँ से मिलेगा x = -25/4. नेगेटिव है और x क्या है? x आपने क्या लिया है? आवर्स, टाइम. टाइम कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, इसीलिए इसके लिए लिख दिया रिजेक्टेड. यानी कि आपको x की वैल्यू क्या मिली? 15. तो फाइनल आंसर लिखेंगे देयरफॉर द लार्जर टैप टेक्स x आवर्स माने 15 आवर्स एंड स्मॉलर टैप टेक्स x + 10 माने 15 + 10
25 hours. So final answer aapke ho gaye 15 hours and 25 hours. This is how we do this kind of sum.